बताऊंगी हमारे घर में, हमारे फ्लैट्स में वॉश यार्ड एरिया जो होता है, जहां पे हमारे घर के बर्तन धुलते हैं, हमारे घर के कपड़े धुलते हैं, वो वॉश यार्ड एरिया कहाँ पे होना चाहिए वास्तु के अकॉर्डिंग। अगर आप अपने घर का, अपने फ्लैट का वास्तु के हिसाब से वॉश यार्ड एरिया नहीं बनाते हैं तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। तो आपको क्या करना है, आप ईस्ट में या साउथ की तरफ अपना वॉश यार्ड एरिया बना सकते हैं, लेकिन इस चीज का ध्यान रखें, एक क्लॉज है बीच में जो मैं आपको बता रही हूं। आपने ईस्ट में बनाना है या साउथ में बनाना है अपना वॉश यार्ड एरिया, लेकिन वो आपके घर की कंपाउंड वॉल से टच नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, पहली चीज। दूसरी चीज, आपका जो वॉश यार्ड एरिया है वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ बनाए, जिससे कि उसके अंदर जो हम पानी का काम करते हैं, चाहे बर्तन धोते हैं, चाहे कपड़े धोते हैं, उसके अंदर से बाहर पानी ना छलके। किसी हद तक कंट्रोल करके रखे, किसी हद तक बचा के रखे कि वहां से पानी बाहर की तरफ ना छलके, आपके एरिया के अंदर ना आए। तो ऐसे आप वॉश यार्ड एरिया बना सकते हैं और अपने घर को, अपने फ्लैट को, अपनी बिल्डिंग को वास्तु दोष मुक्त कर सकते हैं। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में फिर से आपसे मिलूंगी। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट। प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू सो मच।